अस्सलामुअलैकुम। डॉक्टर शहाब पेन रिलीफ एंड कायरोप्रैक्टिक क्लिनिक जमजमा कमर्शियल एरिया DH फेस 5 कराची से आपसे मुखातिब हैं। ये जो एक पेशेंट की आप ट्रीटमेंट देख रहे हैं, इनके जो हिस्ट्री बताते चलेंगे। इनके नेक में और लोअर बैक में बहुत ज़्यादा पेन होता था और जब कभी भी ज़्यादा काम करते थे या बैठे रहते थे तो ये अक्सर अपनी मिड बैक में भी स्टिफनेस और खिंचाव बताते थे। तो डॉक्टर साहब ने जब इनकी असेसमेंट करी तो मालूम ये हुआ कि इनके जॉइंट्स जो हैं बहुत ज़्यादा स्टिफ हैं, जिसके लिए उन्होंने फुल बॉडी अलाइनमेंट एडजस्टमेंट इनको सजेस्ट किया और डॉक्टर साहब इनकी फुल बॉडी अलाइनमेंट एडजस्टमेंट कर रहे हैं, जिससे इनको बहुत ही सुकून और आराम आ जाएगा और इनका जो खिंचाव और पट्टों में और जोड़ों में जो दर्द होता था वो ख़त्म हो जाएगा। अगर आपके साथ भी जॉइंट्स के प्रॉब्लम या मस्कुलर प्रॉब्लम्स हैं तो हम हमारी क्लिनिक पर रब्ता कर सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम।